आप क्यों आए थे? सोल्जर पेन था तो दवा खाए और अभी थेरेपी लिए तो उसमें बेहतर क्या लगा आपको? मतलब थेरेपी में इस एरिया में पेन रहता था यहाँ पे। कैसा लग रहा है? ठीक लग रहा है। पहले और अभी में बेहतर लग रहा है ना? जी हाय, क्या नाम है आपका? मेरा नाम बुंदेल कुमार है। ओके बुंदेल जी, आप कहाँ से आए? मेरा गांव है मेथौड़ा। ओके, तो आप क्यों आए थे हमारे पास? मैं मतलब सोल्जर पेन था तो मैं सोचा कि चिरोप्रैक्टिव होता है। जी, कायरोप्रैक्टिस। हाँ चिरोप्रैक्टिव, तो हम सोचे वहां पे जाते हैं और इसका करवाते थेरेपी। करवाए तो मुझे बहुत मतलब उससे बेहतर हुआ। पहले से आप दवाई वगैरह भी खा रहे थे, है ना? जी दवा तो खा ही रहते हैं। तो दवा खाए और अभी थेरेपी लिए तो उसमें बेहतर क्या लगा आपको? मतलब थेरेपी में थेरेपी में कोई साइड इफेक्ट नहीं और बेहतर रिजल्ट मिला, है ना? जी ठीक है। तो लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे? लोग जानते नहीं कि थेरेपी क्या होता है, उन लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे? नहीं, थेरेपी से कुछ साइड इफेक्ट नहीं होगा। मेरे बॉडी पे जो जो दवा खाते हैं तो वो असर होता है बाद में, लेकिन थेरेपी से कोई असर नहीं होता है। ठीक।